Hello, good morning everyone. How are you? I hope all are fit and fine. Myself Gayatri Singh, and now it's a time of study. In this time I am going to teach you English. And the topic of today is vowel sound U. Last time हम लोग vowel sound वो पढ़े थे और आज हम लोग क्या करेंगे? vowel sound U करेंगे. स्टार्ट करते हैं. Look at the picture with their spelling. T-U-B, tub. T-U-B, tub. It's a picture of tub. R-U-B, rub. R-U-B, rub. Rub यानी घिसना, rub. Okay. And C-U-B, cub. C-U-B, cub. Tub, rub, cub. Next है. नेक्स्ट क्या है? H-U-T hut. H-U-T hut. It's a hut. C-U-T cut. C-U-T cut. Okay. And last है N-U-T nut. N-U-T nut. H-U-T hut. C-U-T cut. N-U-T nut. G-U-N gun. G-U-N gun. B-U-N burn. B-U-N burn. S-U-N sun. S-U-N sun. And R-U-N run. R-U-N run. Gun, bun, sun and run. ये टोटल वर्ड जो है वो क्या आ रहे हैं हर पेज में फोनिक साउंड से आ रहे हैं. ठीक है, एक साउंड वाले. J-U-G जग. J-U-G जग. M-U-G मग. M-U-G मग. B-U-G बग. B-U-G बग. R-U-G रग. R-U-G रग. Read again. जग, mug, bug and rug. Okay, look at next. नेक्स्ट में क्या है? P-U-M-P पम्प. P-U-M-P पम्प. साइकिल में हवा फील करते हैं पंप से. J-U-M-P जंप. J-U-M-P जंप. एंड लास्ट क्या है? H-U-M-P हम्प. हम्प क्या होता है? ये कैमल का जो ये उठा हुआ रहता है ना, इसको बोलते हैं हम्प. H-U-M-P हम्प. रीड अगेन. पम्प, जंप एंड हम्प. P-U-M-P pump, J-U-M-P jump and H-U-M-P hump. U-M-P सेम साउंड आ रहा है. ठीक है, ओनली फर्स्ट लेटर चेंज है. नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट में है D-U-C-K डक. D-U-C-K डक. S-U-C-K स्कक सक. एंड B-U-C-K बक. B-U-C-K बक. डक, सक, बक. ठीक है. डियर के मेल को कहते हैं हम बक. तो डक, सक एंड बक के मेल डियर को क्या बोलते हैं? बक बोलते हैं मेल डियर को. अभी क्या है इस पेज में? लॉट्स ऑफ पिक्चर एंड देयर स्पेलिंग है. रीड करेंगे. B-U-D बर्ड. B-U-G बग. H-U-G हग एंड B-U-N बन. रीड अगेन. बग, बर्ड, बग, हग एंड बन. नेक्स्ट है N-U-N नन. R-U-N रन. S-U-N सन. B-U-Y बाय. None, run, sun and buy. Guy, G-U-Y guy. C-U-B cub. C-U-P cup and C-U-T cut. Guy, cub, cup and cut. Next है H-U-T hut. G-U-M gum. M-U-G mug. P-U-G pug. Hut, gum, mug and pug. लास्ट लाइन में है R-U-G rug and T-U-B tub. R-U-G rug, T-U-B tub. One more time read. B-U-D bird. B-U-G bug. H-U-G
hug, B-U-N burn. N-U-N nun, R-U-N run, S-U-N sun, and B-U-Y buy. G-U-Y guy, C-U-B cub, C-U-P cup, C-U-T cut. H-U-T hut, G-U-M gum, M-U-G mug, P-U-G pug, R-U-G rug, and last is T-U-B tub. Now it's completed. Now look at next. नेक्स्ट क्या है? रीड एंड से. इसको भी हमें रीड करना है. सेम साउंड आएंगे इस लाइन्स में. सी यू पी कप, सॉरी यू पी अप, सी यू पी कप, पी यू पी पप. अप कप पप. यूपी सेम साउंड है. नाउ नेक्स्ट लाइन. जी यू एम गम. इसमें क्या है? सेम यू एम. ओके. जी यू एम गम, आर यू एम ड्रम, एंड S-U-M sum. Gum, drum, sum. Next है U-S us. B-U-S bus and T-H-U-S thus. Us, bus, thus. Okay. Next है N-U-T nut. U-T sound है. N-U-T nut. C-U-T cut. H-U-T hut. Nut, cut, hut. Read again. Up, cup, pup. Gum, drum, shum, us, bus, thus, and last is nut, cut, and hut. Now look at next page. Now start our activities. Okay, pictures and their spellings को match करना है. Match the words to the pictures. Word को picture के साथ में मैच करना है. स्टार्ट करते हैं. फर्स्ट वर्ड है एन यू एन नन. लुक एट दिस. वेयर इज द पिक्चर ऑफ नन? लास्ट पिक्चर. एन यू एन नन. नेक्स्ट है पी यू जी पग. पी यू जी पग. एंड नेक्स्ट है आर यू जी रग. आर यू जी रग. आर यू एन रन. आर यू एन रन. S-U-N sun. First picture is sun. S-U-N sun, and last is T-U-B tub. T-U-B tub. Nun, pug, rug, run, sun, tub. Now completed. Now look at next. Match the picture to the word. इसको भी पिक्चर को, वर्ड को, पिक्चर और वर्ड को मैच करना है. ओके. बी यू जी बग. बी यू जी बग. बी यू एस बस. सी यू पी कप. एच यू जी हग. एच यू टी हॉट. जग. आर यू जी रग. आर यू एन रन. S-U-N sun, and last is T-U-B tub. Bug, bus, cup, hug, hurt, jug, rug, run, sun and tub. मैच कर दिया हम लोगों ने इसको पिक्चर के साथ में. तो ये हमारा कंप्लीट हो गया. नाउ लुक एट नेक्स्ट पेज. राइट द वर्ड टू करेक्ट स्पेलिंग. यहाँ पे स्पेलिंग क्या है? जंबल है स्पेलिंग. स्पेलिंग सही तरीके से नहीं दिया हुआ है, तो पिक्चर के हेल्प से हमको स्पेलिंग को सही करना है. ठीक है. तो पिक्चर किस चीज़ की है? बस की. तो बस की स्पेलिंग क्या होती है? B-U-S. हो गया. B-U-S बस. नाउ ये कंप्लीटेड. नेक्स्ट है पिक्चर क्या है? कप. कप की स्पेलिंग क्या होगी? C-U-P. कप. C-U-P कप. नेक्स्ट है जग. पिक्चर है जग. J-U-G. J-U-G. तो फर्स्ट में लिखेंगे जे. ये शेप उसी, ये टोटल जो शेप्स है, लेटर्स जो जैसे लिखना है उसी के एकदम वे में ये शेप दिए हुए. जैसे देखिए बी को हमें ऊपर ले जाना है तो ये ऊपर में शेप है. पी नीचे जाएगा तो नीचे का शेप है. यहाँ पर जे और जी दोनों लास्ट में आएंगे, नीचे जाएंगे तो ये वैसे शेप में है. J-U-G.
जग। नेक्स्ट है पिक्चर है सन, क्या होगा SUN। फर्स्ट में क्या लिखेंगे S, देन U एंड देन N, SUN सन। जग भी कंप्लीट हो गया, सन भी हो गया, और लास्ट है बग, BUNG। बी लिखिए, शेप देखिए, बी है ऊपर जाने वाला तो ऊपर में शेप है, फिर यू मिडिल में रहेगा एंड जी आपका नीचे जाएगा तो उसे BUG बग। कंप्लीट हो गया। BUS बस, CUP कप, JUG जग, SUN सन, BUG बग। बस में फर्स्ट नंबर, सेकेंड नंबर और थर्ड नंबर में ऐसे स्पेलिंग अरेंज करेंगे। कप में फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड, फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड, ठीक है। ऐसे करके इसको अरेंज करके कंप्लीट किया हम लोगों ने। नाउ लुक एट नेक्स्ट। सर्कल, सर्कल द वर्ड। पिक्चर के साथ में, इस पिक्चर के साथ में टू वर्ड्स दिए हुए हैं, टू स्पेलिंग दिए गए हैं, लेकिन उस पिक्चर का करेक्ट स्पेलिंग क्या होगा उसको क्या करना है, सर्कल करना है। तो व्हाट इज दिस, ट्यूब, TUBE ट्यूब। हाँ, सेकंड है CUBE क्यूब, थर्ड है SUN सन, और ये है DUG डग, और लास्ट में CUTE क्यूट के। फिर इस साइड में आएंगे MULE म्यूल, RUG रग, BUS बस। पिक्चर के हेल्प से इजीली हो जाएगा। ट्यून, म्यूजिक का ट्यून था TUNE ट्यून, एंड लास्ट है TUB टब, ठीक है। तो इस पिक्चर की ये जो सर्कल की है वही स्पेलिंग सही होगी, TUB टब, CUB कब, SUN सन, DUG डग, CUTE क्यूट, MULE म्यूल, RUG रग, BUS बस, TUNE ट्यून एंड TUB टब। इसके साथ में ये सीट भी हमारा कंप्लीट हो गया। नाउ लुक एट नेक्स्ट, लुक एट नेक्स्ट। राइट द मिसिंग लेटर एंड कंप्लीट द वर्ड। मिसिंग लेटर है, इसको राइट करना है और वर्ड को कंप्लीट करना है। तो पिक्चर के हेल्प से हम लोग इजीली कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। नट, क्या है ये है NUT नट, BUN बन, एंड CUP कप। मिडिल लेटर केवल लिखना है, HUT हट, SUN सन एंड PUP पप, JUG जग, BUG बग, एंड लास्ट है HUG हग। रीड करेंगे, नट, हट एंड जग, बन, सन, बग, cup, pup and hug. Now complete it. Now look at next. Words with short U sound. Direct name the picture, use the word inside the box. इस बॉक्स में इस पिक्चर्स के नाम दिए गए हैं, लेकिन उसके साथ में एक्स्ट्रा वर्ड भी हैं, तो पिक्चर्स के हेल्प से करेक्ट हमें स्पेलिंग को चूज करना है। तो फर्स्ट पिक्चर है किस चीज की, नट की, नट है ना यहाँ पर, NUT नट, ओके। और नट के नीचे में क्या है, पप, PUP पप, कंप्लीट हो गया। देन आफ्टर क्या है, हग, HUG हग, हग कर रहे हैं एक दूसरे को। देन BUN बन, बन की पिक्चर है, BUN बन। अब ये लास्ट वाले लाइन में आएंगे, पिक्चर क्या है, सन की है, SUN सन, और ये किड क्या कर रहा है, रन कर रहा है। तो यहाँ हम लोग लिखेंगे RUN रन। नाउ कंप्लीट इट, नट, पप, हग, बन, सन, रन, ओके। कंप्लीट हो गया हमारा। राइट द वर्ड टू करेक्ट स्पेलिंग। यहाँ पर भी जंबल स्पेलिंग दिए हुए हैं, जैसे हम लोगों ने अभी किया था।
उसी के साथ उसी वे में इसको भी करेक्ट स्पेलिंग राइट करना है। तो पिक्चर है किस चीज़ की? कप की। कप की स्पेलिंग क्या होगी? पहले C, फिर U, देन P। तो फर्स्ट में क्या लिखेंगे? C, सेकेंड में U और लास्ट में P। CUP, कप। सेकेंड है रग, RUG, रग। उसी तरह लिखेंगे, फर्स्ट में लिखेंगे R, सेकेंड में U और थर्ड में लिख देंगे G, RUG, रग। ये क्या है? गम, GUM, गम, GUM, गम। ये तो सन सबको पता है, इसकी स्पेलिंग पता है 1, 2 and 3, SUN, सन। नेक्स्ट है बस। बस की स्पेलिंग पता है BUS। B राइट फर्स्ट, देन राइट 2 नंबर U एंड देन लास्ट में राइट S, BUS, बस। लास्ट पिक्चर है टब की। टब की स्पेलिंग क्या होगी? फर्स्ट में हम T लिखते हैं, सेकेंड में U और लास्ट में थर्ड में B। राइट फर्स्ट में T, U और लास्ट में B, टब। कंप्लीटेड। कप, CUP, कप, RUG, रग, GUM, गम, SUN, सन, BUS, बस, TUB, टब। Now look at next. Write the missing letter and complete the word. यहाँ पे भी मिसिंग लेटर है, पिक्चर के हेल्प से इसको भी हम लोग इजीली कंप्लीट कर सकते हैं। क्या है ये? बग, BUG, बग। CUB, कब, CUP, कब। SUN, सन, BUN, बन, NUN, नन, RUG, रग, RUN, रन, GUM, गम, TUB, टब, HUT, हॉट एंड लास्ट है BUS, बस। BUG, बग, CUB, कप, CUP, कप, SUN, सन, BUN, बन, NUN, रन, RUG, रग, RUN, run, GUM, gum, TUB, tub, HUT, hot, BUS, bus. Now look at next. राइट द नेम ऑफ द पिक्चर। अभी कोई हेल्पिंग नहीं है, आपको खुद से टोटल पिक्चर्स के नेम लिखने हैं। स्पेलिंग इतना सारा वर्कशीट कंप्लीट करने के बाद में स्पेलिंग बहुत सारे लर्न हो गए होंगे। तो स्टार्ट करते हैं। व्हाट इज दिस? कप, CUP, कप। व्हाट इज दिस? जग, JUG, जग। ये क्या है? रग, RUG, रग। नेक्स्ट में क्या है? बस, BUS, बस। ये क्या है? बन, BUN, बन। पिक्चर को आइडेंटिटी करके इजीली उसका नेम राइट करेंगे। HUT, हॉट, हॉट की पिक्चर है ना, हॉट। एंड ये क्या है? सन, SUN, सन। एंड इट्स अ नट, NUT, नट। एंड लास्ट में क्या है? नन, NUN, नन। रीड करेंगे। कप, जग, रग, बस, बन, हॉट, सन, नट एंड नन। नाउ लुक एट नेक्स्ट। व्हाट इज दिस? इनसर्कल द ट्विंस। ट्विंस, ट्विंस पता चल ही चुका होगा, इतने टाइम में हम लोग ट्विंस वर्ड का यूज किए हैं। ट्विंस मीन्स टू। तो ये इस लाइन में जो स्पेलिंग 2 टाइम आएगी उसको हमें सर्कल करना है, ठीक है। SUN, सन, RUN, रन, BUN, बन, SUN, सन। सन 2 टाइम आया ना, फर्स्ट में और लास्ट में, तो सन को सर्कल कर लिए। नेक्स्ट है HUG, हग, MUG, मग, BUG, बग एंड MUG, मग। क्या है इसमें? ट्विंस, MUG, मग। नेक्स्ट लाइन में है TUB, टब, HUB, हब, CUB, कब एंड HUB, हब। तो हब।
नेक्स्ट लाइन में आर यू एन रन, एस यू एन सन, आर यू एन रन, एंड जी यू एन गन, तो रन को करेंगे। पी यू पी पप, सी यू पी अप, सी यू पी कप, एंड पी यू पी पप। हो गया ना, जो स्पेलिंग ट्विंस है उसको सर्कल कर लिया। नाउ लुक एट नेक्स्ट। ये क्या है? इनसर्कल द वर्ड विच डज नॉट राइम इन ईच कॉलम। अभी इसमें क्या करना है, जो राइमिंग साउंड नहीं कर रहे हैं यानी जो ऑड साउंड कर रहे हैं उनको सर्कल करना है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। हमारा कॉलम ऐसे है, नॉट, NOT नॉट, NUT नॉट, HUT हर्ट। तो नॉट हर्ट सेम साउंड कर रहा है, ऑड साउंड क्या है, राइमिंग साउंड नहीं कर रहा है, नॉट। ओके, नॉट एंड हर्ट राइमिंग साउंड है और ये नॉट क्या है, ऑड साउंड है। तो इसको सर्कल करके साइड कर दिए। TAP टैप, TUB टब, RUB रब। टब रब राइमिंग साउंड है और ये टैप क्या है, ऑड है, तो इसको भी सर्कल करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट लाइन में है PUP पप, MUG मग, CUP कप, पप कब, पप कब राइमिंग साउंड है, पप कब मग राइमिंग साउंड, यहाँ पर G अलग हो जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट है SUN सन, GUN गन, SAT सैट। सन और गन राइमिंग साउंड है, सैट क्या है, ऑड साउंड है। BUN बर्न, CUT कट, BUT बट। कट एंड बट राइमिंग साउंड कर रहे हैं और ये बन क्या है, ऑड साउंड है। नाउ नेक्स्ट एंड लास्ट लाइन, DUC के डग, DES के डस्क, डेक्स एंड SUC के सक। डक एंड सक ये एक साउंड कर रहे हैं और ये जो डेक्स है ये ऑड साउंड कर रहा है। ठीक है, तो ऑड साउंड को ईच कॉलम का हम लोगों ने सर्कल करके निकाल लिया। नाउ लुक एट नेक्स्ट। ड्रॉ अ लाइन टू मैच द वर्ड्स दैट राइमिंग। अभी क्या करना है, ये 2 पार्ट्स में है, ये नंबर 1 है और ये क्या है आपका नंबर 2 है। तो इसमें से राइमिंग साउंड कर रहा है उसको इधर में मैच करना है और फिर इधर वाले को इधर से मैच करना है। तो पहले नंबर 1 वाले को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या है, RUB रब, RUB रब, और लास्ट में हमारा क्या है, CUB कब, रब कब राइमिंग साउंड है। RUG रग, HUG हग, HUT हर्ट, BUT बट, GUM गम, SUM सम। हो गया, रब कब रग हग हर्ट बट गम सम। कंप्लीटेड नंबर 1। नंबर 2, FUZ, FUZZ फ्यूज एंड ब्यूज, BUZZ ब्यूज, फ्यूज ब्यूज। GULL गुल एंड DULL ड्यूल, ये हो गया। नेक्स्ट है LUC के लक, TUC के टक, लक टक, CUP कप, PUP पप। तो ये नंबर 1 और नंबर 2 दोनों कंप्लीट हो गया, 1 भी कंप्लीट हो गया और नंबर 2 भी कंप्लीट हो गया। अभी देखते हैं नेक्स्ट क्या है हमारा। नेक्स्ट है रीड एंड इंजॉय। रीड एंड इंजॉय, इंजॉय करना है, रीड करना है पिक्चर्स और सेंटेंस को मैच करके। ठीक है, क्या है, FUN फन, WITH विथ, BUN बर्न एंड गन। फन विथ बर्न एंड गन। फन मीन्स क्या होता है, मजा करना। तो हम लोग किसके साथ में मजा करेंगे, बर्न और गन के साथ में। इट्स अ बर्न एंड इट्स अ गन, बर्न गन के साथ में हम लोग क्या करेंगे, फन करेंगे। नेक्स्ट है द पप सेट इन द कप, पप सेट इन द कप, कप के अंदर में बैठा हुआ है ना ये पप, ये है इस पिक्चर के लिए। एंड लास्ट है पुट द नट इन द हॉट, पुट द नट इन द हार्ट। ठीक है, इस पिक्चर से रिलेटेड है ये। तो इसके साथ में हम लोगों ने पहले तो क्या पढ़ा, वॉवेल साउंड, वॉवेल साउंड यू किया, उसके साथ में उससे रिलेटेड वर्ड भी किए। ठीक है ना, सेंटेंस किए, वर्ड किए। तो
अभी हम लोग लास्ट में क्या किए, सेंटेंस बनाना और पढ़ना भी सीख लिया, कैसे कैसे पढ़ना है। ओके, तो आई होप आप सबको समझ में आया होगा। ओके, बाय बाय, टेक केयर, हैव अ नाइस डे।